क्या आप जानते हैं एलिफेंटा केव्स? एलिफेंटा आइलैंड मुंबई के तट से कुछ दूर एक आइलैंड है। यह भारत के सबसे मनोहर और प्राचीन स्थानों में से एक है। यदि आप मुंबई के दर्शनीय स्थल की सैर पर निकले हैं, तो आपको एलिफेंटा की खूबसूरती के दर्शन करना काफी जरूरी है। एलिफेंटा की सबसे रहस्यमयी बात यह है कि आज तक किसी को यह नहीं पता कि इसकी रचना किसने की। यह दर्शनीय स्थल पत्थरों से काट कर बना है और इसकी वास्तुकला देखते ही बनती है। एलिफेंटा की इस खूबसूरत कृति को उपनिवेश कल में काफी नुकसान पहुंचाया गया, लेकिन इसकी शोभा आज भी सैलानियों को भाविभोर कर देती है। अगर आप मुंबई के शोर से कुछ दूर शांतिमय समय बिताना चाहते हैं, तो एलिफेंटा आइलैंड आपके लिए सबसे बेहतरीन जगह है। सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक पहली नौका सुबह 9 बजे निकलती है और आखिरी नौका दोपहर 2 बजे निकलती है। प्रवेश शुल्क 10 रुपये व्यक्ति।